हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग। उम्मीद है अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज का वीडियो हम जो एडिट करेंगे फ़ोटो वो हम नेचर पे करेंगे। अपने कैरेक्टर के पीछे जो बैकग्राउंड होगा वो हम नेचर की लगाएंगे। तो दोस्तों, ये बैकग्राउंड को आप डाउनलोड करना चाहते हो तो मैंने पिछली वीडियो बनाई थी जो पिक्स ऐप के बारे में थी। वो आपने अभी तक नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी या आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो वहाँ से आप सिंपली इसे सर्च करना है नेचर बैकग्राउंड फ़ोटो, तो आपको आसानी से मिल जाएगी। और तो दोस्तों, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो पूरा देखिएगा। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेट गेट स्टार्टेड।